अगर एक एडवेंचरस बाइक लेने की सोच रहे हो तो दोस्तों 1 से 2 मंथ रुक जाइए, क्योंकि हीरो एक नया धमाका लेके आने वाला है जो कि एक एक्सपल्स 421 सीसी होने वाला है और जो कि एडवेंचरस बाइक होने वाली है। और दोस्तों यह 2026 में जनवरी और फरवरी के बीच में लॉन्च होने वाली है। इसमें सिंगल सीसी लिक्विड कूल्ड इंजन मिलने वाला है दोस्तों। ट्रेलिस फ्रेम और ऑफ रोडिंग के लिए डिज़ाइन किया गया है। अपसाइड डाउन फोक्स मोनोशॉक सस्पेंशन और 21 से 22 इंच के फ्रंट कंपटीटर होने वाले हैं हिमालयन 450, KTM 250 और अपाचे RTX 310। और दोस्तों लुक्स की बात की जाए तो बहुत ही शार्प डिज़ाइन दिखने को मिल रहा है। और दोस्तों इंजन 421 सीसी का सिंगल सिलेंडर लिक्विड कूल्ड इंजन होने वाला है दोस्तों। और इसके साथ में पावर लगभग 43 से 45 bhp पावर होने वाला है। और फ्रेम स्टील ट्रेलिस फ्रेम होने वाली है। 2,40,000 से 2,70,000 में सबसे सस्ती एडवेंचरस बाइक होने वाली